રામપાલ શુકલ અને વિદ્યાર્થીઓ દ્વારા વેદોક્ત મંત્રોચ્ચાર વચ્ચે નવનિયુક્ત વાઇસ ચાન્સેલર ને આવકારવામાં આવ્યા હતા જ્યાં પ્રોફેસર ધનેશ પટેલ રજીસ્ટ્રાર ડોક્ટર કે પ્રોફેસર હિતેશ રાબિયા અને પબ્લિક રિલેશન ઓફિસર લકુલેશ ત્રિવેદી દ્વારા તેમનું સ્વાગત કરવામાં આવ્યું હતું વૈશ્વિક સ્તરે નામનો પ્રાપ્ત મહારાજા સાહેબીરાવ યુનિવર્સિટીના તત્કાલીન વાઇસ ચાન્સેલર પ્રોફેસર વિજયકુમાર શ્રીવાસ્તવના કાર્યક્રમમાં એમએસયુની ગરિમા તળીએ જઈ બેઠી હતી ત્યારે નવ નિયુક્ત વાઇસ ચાન્સેલરે ફરી એકવાર આ યુનિવર્સિટીના વૈભવને પરત લાવવાનું કપરું ખેડાણ કરવું પડશે એટલું જ નહીં પરંતુ યુનિવર્સિટીમાં સાતસો જેટલા શિક્ષકોની ભરતીનો વિષય લાંબા સમયથી વિચારાધીન છે તેને પણ તાત્કાલિક અસરથી અમલી બનાવવો પડશે પ્રોફેસર ડોક્ટર ભાંગીએ એમએસ યુનિવર્સિટીની એકેડેમિક એક્સિલન્સને જાળવી રાખવા માટે રિસર્ચને વધુ પ્રાધાન્ય આપવામાં આવશે એમ જણાવ્યું હતું First of all, I am thankful to government for my appointment as a vice chancellor of this prestigious university. It's really honor for me to lead this university And this university has a very big history and tradition. It's one of the unique university in state of Gujarat. पहले बात मैं गवर्नमेंट ऑफ गुजरात का आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे, मेरा चयन पुल पुलगुरु के रूप में किया है और ये मेरे लिए बहुत सम्मानजनक बात है कि मुझे ये यूनिवर्सिटी को लीड करने को मिला है गुजरात की एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है और यहाँ से बहुत अच्छी ये यूनिवर्सिटी की हिस्ट्री रही है और अच्छे अच्छे ग्रेजुएट्स बहुत जगह काम कर रहे हैं तो इट्स रियली ग्रेट ऑनर फॉर मी टू लीड दिस यूनिवर्सिटी ना दिस यूनिवर्सिटी आई विल टेक इट फर्दर फॉर एकेडमिक एक्सेलेंस मैं इसका एकेडमिक एक्सेलेंस बहुत बढ़ाऊंगा मैं बेसिकली रिसर्चर हूँ तो रिसर्च यहाँ पे अच्छी तरह बन जाए हायर क्वालिटी रिसर्च बने इसकी तरफ मैं ध्यान दूंगा यहां से अच्छे अच्छे जर्नल्स में रिसर्च पब्लिश हो जो सोसाइटी की तरफ भी जाए जो सोसाइटी के प्रॉब्लम्स हैं वो यहाँ के रिसर्चर सॉल्व करे इसकी तरफ मैं ध्यान दूंगा क्योंकि तो रिसर्च सिर्फ लैब में नहीं रहनी चाहिए वो तो सोसाइटी में जानी चाहिए इसकी तरफ मेरा ख्याल रहेगा ताकि जो भी रिसर्च यूनिवर्सिटी में बनती हो सामाजिक रूप से उपयोगी हो दूसरी बात यूनिवर्सिटी और इंडस्ट्री दोनों तो का कोलैबोरेशन होना चाहिए इंडस्ट्री के प्रॉब्लम यूनिवर्सिटी सॉल्व करने चाहिए जो जगत में हमने देखा है कि यूनिवर्सिटी एंड इंडस्ट्री दे वर्क टुगेदर एंड सॉल्व देयर प्रॉब्लम एंड दैट आल्सो तो लीड्स टू तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन सो तो यहां के जो छात्र है वो इंडस्ट्री में जाके डायरेक्टली काम कर सके ऐसी शिक्षा देने की हमारे यूनिवर्सिटी की आगे सोच रहेगी सो hmm. so, इंडस्ट्री अकेडमिया इंटरक्शन और इंडस्ट्री यूनिवर्सिटी इंटरक्शन विल इंक्रीज आई विल ऑल्सो सी डेट मोर विल कम आउट ऑफ दिस यूनिवर्सिटी ताकि समाज को लाभ हो सके और यूनिवर्सिटी को भी इसका बेनिफिट दूसरी बात समाज में जो प्रॉब्लम्स चल रहे हैं उसकी तरफ इंडस्ट्री ध्यान दे और यूनिवर्सिटी को अप्रोच करे यूनिवर्सिटी उसका समाधान जरूर ढूंढेगी यहाँ के अध्यापक जनों का जो अच्छी तरह से काम कर रहे हैं उनका कैसे हो रिसर्च आगे और बढ़ा सकते उसकी तरफ मैं ध्यान दूंगा आजकल के जनरेशन में एआई, डेटा माइनिंग ऐसे नए नए फील्ड आते रहे हैं यूनिवर्सिटी के ये सब नए फील्ड पे ध्यान रहेगा वहां की शिक्षा यूनिवर्सिटी देने की पूरी कोशिश करेगी ताकि यूनिवर्सिटी का जो अभ्यासक्रम है डे टू डे बढ़ता जाए चेंज होता जाए कालानुरूम उसमें बदल हो उसकी तरफ मेरा विशेष ध्यान रहेगा समाचारों ना सतत अपडेट मिलवा माटे अमारी नेशन प्लस न्यूज़ ने यूट्यूब चैनल ने सब्सक्राइब करो બે લાયકન દબાવો અને જોડાયેલા રહો ફેસબુક ઇન્સ્ટાગ્રામ અને ટ્વિટર પર